Please click red subscribe button. नागपुर शहर के संगीत प्रेमियों ने जिस कलाकार के सर पर अपना हाथ रखा है उस कलाकार ने पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा और दिन पर दिन तरक्की करता चला गया। और आज आपका आशीर्वाद कैलाश जी बोरकर साहब को मिल रहा है। ईश्वर की दुआ रही, आप सबकी मोहब्बत रही तो कैलाश जी बोरकर हिंदुस्तान के आकाश पर एक उभरते हुए सितारे के रूप में नजर आएंगे। तो लीजिए अब की बार कैलाश जी लेकर आ रहे हैं आप सबके बीच किशोर कुमार साहब की आवाज, रिमझिम गिरे सावन सुलग सुलग जाए मन। किशोरदा की आवाज को लेकर आप सबके बीच आप सभी की मोहब्बत को पानी कैलाश जी बोरकर। रिमझिम गिरे सावन सुलग सुलग जाए मन, भीगे आज इस मौसम में लगी कैसी ये अगन। रिमझिम गिरे सावन सुलग सुलग जाए मन, भीगे आज इस मौसम में लगी कैसी ये अगन। रिमझिम गिरे सावन जब घुंघरुओं की बजती है गूंजे, अरमां हमारे पलके न मूंदे, कैसे देखे सपने नयन सुलग सुलग जाए मन, भीगे आज इस मौसम में लगी कैसी ये अगन। रिमझिम गिरे सावन महफिल में कैसे कह दे किसी से दिल बंद रहा है एक अजनबी से। महफिल में कैसे कह दे किसी से दिल बंद रहा है एक अजनबी से। हाय करे अब क्या जतन सुलग सुलग जाए मन, भीगे आज इस मौसम में लगी कैसी ये अगन। रिमझिम गिरे सावन सुलग सुलग जाए मन, भीगे आज इस मौसम में लगी कैसी ये